अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज मैं बात करूँगा, वो कोई नहीं आपको बताता कि स्पीडोमीटर के अंदर इन इंडिकेटिंग लाइट्स दोनों साइडों पे ख़त्म कर दी हैं और दरमियान में एक छोटा सा बल्ब दे दिया है जो कि पार्किंग लाइट का एक बेसिकली जो सिंबल है। और अगली बात करूँ तो जो है इंडिकेटर्स की, इंडिकेटर्स कोई इतने ज़्यादा अच्छे नहीं हैं और पिछले मॉडल के ज़्यादा फ्लेक्सिबल और ज़्यादा अच्छे थे। तो होंडा CD70 की तरह पेच लगा के दे दिए हैं। प्लस स्पीडोमीटर की जो लाइट है वो इतनी ब्राइट नहीं है जितनी प्रीवियस मॉडल्स में होती थी, मगर इस हेडलाइट को देखें काफ़ी ब्राइट और काफ़ी अच्छी और रोशन है और प्रीवियस मॉडल के लिहाज से काफ़ी ज़्यादा बेहतर है।